हे गाइस, वेलकम बैक। मैं हूँ इशिता और आज के वीडियो में मैं आपके लिए कुछ अलग लेकर आई हूँ, कुछ हट के। आज हम बनाने वाले हैं बनाना कम चॉकलेट शेक। ये बनाने के लिए आपको कुछ ही सामान चाहिए होगा जो आगे आपको लिस्टेड है। अगर वीडियो पसंद आए तो 50 लाइक्स तक ज़रूर पहुँचा देना। पहले आपको चाहिए मिल्क 100 ग्राम, शुगर 2 स्पून। इन दोनों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद, हालांकि अभी मेरा मिक्स नहीं हुआ है, पर फिर भी मिक्स करने के बाद इसमें जो डालना होगा वो आगे देखा जाएगा। केला, हाँ केला डालना है। एक बंदे के हिसाब से एक केला। आप चाहो तो उसको मैश फॉर्म में भी डाल सकते हो, चाहे तो आप उसको नॉर्मल फॉर्म में भी डाल सकते हो, काट के खाली। फिर आपको बॉर्नविटा या कोकोआ पाउडर चाहिए। दोनों का 2 चम्मच आपको चाहिए होगा। अगर आप कोकोआ पाउडर डालते हैं तो आपको एक्स्ट्रा शुगर डालनी होगी या एक्स्ट्रा शहद डालना होगा, बट आई रिकमेंड यू शहद बिल्कुल मत डालना, शुगर डालना। और आगे बढ़ते हैं। बहुत गर्मी है यार, बड़ी गर्मी है, तो बर्फ़ डालना तो बनता ही है ना। तो हम डाल देंगे बहुत सारी बर्फ़, इनफैक्ट पूरी ट्रे डाल दी मैंने। फिर हम इसमें थोड़ी सी किशमिश डाल देंगे यार, चुलबुली मीठी किशमिश। और ये है हमारा शेक रेडी। वीडियो पसंद आया हो तो 50 लाइक्स तक ज़रूर पहुँचा देना।